और यहाँ पर किसी ज़माने रेलगाड़ी चलती थी। ओए ओए लड़ो मत। ओ ये देखो इन्होंने लड़ाई शुरू कर दी। चलो भाई चलो जाओ शाबाश। उल्टी कर दी इन्होंने। ये जी हमारा बकरा, हम भी लिए खड़े हैं तो देखते हैं कभी बिकता है कि नहीं बिकता, क्या बनता है भाई। लाइफ में फ़र्स्ट टाइम ज़िंदगी में पहली बार ये चांस ये मज़ा ले रहे हैं। हमने सोचा कि हम भी देखते हैं भाई कैसे बिकते हैं ये, हम भी मज़ा लेते हैं। आसानी से बिकते हैं, मुश्किल से भाई ये तो जब बेचने हैं पता चला भाई बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल यार। जो काम करते हैं उनकी भाई हिम्मत और शाबाश है। इतनी देर खड़े होकर इंतज़ार करना भाई कोई आए इसे ले। अगर आते भी हैं तो उनको रेट सुनकर वो कहते हैं नहीं भाई इतने का नहीं, इतने का कर लो। भाई मुश्किल काम है। चलें जी भाई, मज़े की बात है कि हमारे जो दोस्त हैं ना ये लेकर देते हैं बकरियां वगैरह, तो हम उनको दे रहे हैं क्योंकि वो व्यापार हैं। आप जानते होंगे कि व्यापारी क्या होता है, उनकी खरीद फरोख्त होती है ना, हर मंडी पर जाते हैं तो हम जो देते हैं उनको। किसी के चलें जी हमने दे दिया है, बाकी अल्लाह के सपोर्ट। और ये किसी ज़माने में यहाँ पर रेल चलती थी, रेलवे पटरी है, रेलवे लाइन। चलें ये हमारी मोटरसाइकिल खड़ी, अभी चलते हैं जी घर। अगर मंडी ऑन आते तो फिर आसानी से सेल हो जाता है, अगर मंडी अगर डाउन ऑन आते फिर बड़ा मुश्किल होता है। अभी फिलहाल जो मंडी के रेट है काफ़ी डाउन चल रहे हैं क्योंकि सर्दी आ रही है ना, सर्दी के बाद काफ़ी महंगाई हो रही है। पहुँच आए हैं कसम से हालत ख़राब हो गई, 4 साल हाँ भी बहुत दूर यार। ये नहीं बिका तो हम इसे वापस लेने आए। तो यार इसकी किस्मत ये नहीं सेल हुआ तो अब हम इसे वापस ले जा रहे हैं। तो अभी देखते हैं कि कब इसे सेल करते, नहीं तो भाई हम फिलहाल राख ही लेंगे इसे। नहीं तो और मंडियाँ वगैरह लगती हैं, किसी और पे देखेंगे कि सेल होता है, ठीक है हो जाएगा, क्यों नहीं होता इंशाल्लाह। चलो भाई चलो जाओ शाबाश, हमारी किस्मत। और माशाल्लाह देखें सब एंजॉय कर रहे हैं। ओए ओए धूप सेक रहे हो माशाल्लाह, बच्चे तो धूप में एंजॉय कर रहे हैं, मज़े मज़े कर रहे हैं। ओ माय गॉड, इन्हें खुली देखें कैसे की हुई, बिल्कुल उल्टी कर दी इन्होंने। ओए ओए लड़ो मत। ओ ये देखो इन्होंने लड़ाई शुरू कर दी। लड़ना नहीं शेरू, लड़ना नहीं, इसका नाम शेरू है, वो हमारा शाका। हाँ ओहो ये देखो यार, ये ऐसे ख़राब करते हैं। पहले अंदर इन्होंने रैबिट का ना व्हील में जाने वाला एक पाइप तोड़ दिया। ओए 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 ये यार इनके बर्तन इन्होंने तोड़ दिया था हाफ, वो उधर पड़ा है, मैं सीमेंट से लगा दूंगा। क्या हाल है, हेलो ठीक हो? अल्लाह अकबर। यार इधर ये वाला एक पाइप ना रैबिट का अंदर ये गोट आई थी, उसने तोड़ दिया, ये देखें सारा ख़राब कर दिया। और ये ऐसे लो, ये देखो टाइल भी गहरी हुई है, ये गोट्स अंदर आती हैं तो काम ना सारा ख़राब कर देती हैं। हाँ जी भाई गोट क्या कर रहे, वो देखो वो वाला टायर भी टेढ़ी की हुई है, अगर तुम्हारा पाँव पाइप के ऊपर आ गया तो टूट जाएगा वो भी। ये देखो इधर सारा हिला देते हैं, सारा काम ख़राब कर देते हैं। चलो चलो शाबाश, राम राम से चलो, इसको कर देते हैं सीधा। ओए होए होए ये क्या हो गया, इतने दिन हो गए मैं अभी अंदर आया हूँ ना, अभी मैं अंदर आया तो मेरे दिलो दिमाग में ये बात आई कि माशाल्लाह हमारे जो कि रैबिट है मरते नहीं है, तंदुरुस्त हैं। मेरे जहन में आई थी तो यार अल्लाह अकबर। प्यारे दोस्तों कसम से इतने मेरे रैबिट कितने खरगोश मार चुके हैं ना, अब तक पता नहीं मेरे कितने हो जाने थे। मुझे नहीं समझ आता प्यारे दोस्तों कैसा क्यों होता है, इतना बड़ा था नहीं। हर तरह के मैं इनकी देखभाल कर रहा हूँ, इनकी फीड इनको वो दे रहा हूँ जो इनकी सेहत के लिए हेल्दी होती है, अच्छी होती है। इनको हर तरह की मैं जो केयर कर रहा हूँ, लेकिन फिर भी मुझे नहीं कुछ समझ आती। अगर आपको प्यारे दोस्तों को नॉलेज है इस बारे में तो मुझे कमेंट बॉक्स में लाजम बताइएगा कि ये क्या इनको होता है, क्या वजह होती है कि मार जाती हैं अपनी तरफ से जो। और माशाल्लाह इतना बड़ा है यार, इन्फॉर्मेशन तो मुझे भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन मुझे फिर भी नहीं समझ आती कि क्या वजह हो जाती है। ये देखें, चलो इधर अब इसे हम पूर देते हैं। चलो